व्हाट्सअप गाइस, तो कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। तो आज कोई खतरनाक ट्रिक नहीं, आज कोई साइंस एक्सपेरिमेंट नहीं, आज कोई भी साइंस प्रोजेक्ट नहीं और ना ही कोई ट्रिक। आज मैं आपको सिंपली एक्सपीरियंस करवाने वाला हूँ 5D साउंड का, जिसे आप आवाज का जादू भी कह सकते हैं। लेकिन एक शर्त है दोस्तों, इसके लिए आपको हेडफोन्स का इस्तेमाल करना पड़ेगा। बिना हेडफोन्स के अगर आप इस वीडियो को देखेंगे या फिर 5D साउंड को सुनेंगे तो ये कोई मतलब का नहीं है। ये सिर्फ आप हेडफोन्स के साथ ही एक्सपीरियंस कर सकते हैं। ओके, तो शुरू करते हैं। सिंपली हेडफोन्स को कान में लगाइए, इस तरीके से अपनी आंखें बंद कीजिए और आराम से बैठ जाइए और शो का मजा लीजिए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल को और दबाइए इस घंटे को, ताकि आप हमारे आने वाली वीडियोस को मिस नहीं कर पाए।